छींक आने पर आंखें बंद की हो जाती है। आइए जानते हैं। आँख खोलकर छींकना बहुत ही कठिन होता है या यूँ कहिए कि नामुमकिन है। दरअसल जब हमारी नाक में कोई धूल का बड़ा कण फंस जाता है तो हमारा दिमाग हमारे फेफड़ों को उसे बाहर निकालने का मैसेज देता है और उसी को बाहर निकालने के लिए हमारे फेफड़ों को ज्यादा से ज्यादा हवा बाहर फेंकनी पड़ती है और जो नर्व हमारे आँख, चेहरे, मुंह और नाक को कंट्रोल करती है, ये मैसेज उस नर्व को मिल जाता है। इसी कारण मैसेज मिलने की वजह से छींक आने पर आंखें बंद हो जाती है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।